नमस्कार, मैं हूं प्रशांत सिंह चौहान और आप देख रहे हैं अलार्म इंडिया न्यूज। लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण के चुनाव प्रचार के आखिरी दिन विगत दिवस शनिवार को लोकसभा क्षेत्र फर्रुखाबाद की विधानसभा अलीगंज के पूर्व सपा विधायक रामेश्वर सिंह यादव ने अलीगंज के दर्जनों ग्रामीण इलाकों में तूफानी दौरा करते हुए गठबंधन प्रत्याशी मनोज अग्रवाल के पक्ष में भारी मतदान कर उन्हें जिताने की अपील की है। पूर्व विधायक रामेश्वर सिंह यादव को क्षेत्र की जनता का काफी समर्थन भी मिल रहा है। इस संबंध में जानकारी लेने हेतु अलार्म इंडिया न्यूज की टीम पहुंची अलीगंज विधानसभा के ग्रामीण इलाकों में और वहां की जनता से जाना मतदान का हाल। अलार्म इंडिया न्यूज के प्रधान संपादक विशनपाल सिंह चौहान द्वारा मतदाताओं से बात किए जाने पर लोगों ने कहा कि हमारा वोट सिर्फ और सिर्फ विधायक जी की वजह से ही गठबंधन में जा रहा है, वरना तो हाथी का बटन दबाने से हमारे दिलों की धड़कनें तेज हो जाती हैं। आप कह रहे हो कि गठबंधन में वोट जाएगा, तो ऐसी क्या बात है? गठबंधन को वोट क्यों जाएगा? किसी और पहली बार गठबंधन हुआ है हाथी विधायक जी की वजह से जाएगा। विधायक जी? कौन से विधायक जी? आज हम अलीगंज विधानसभा क्षेत्र के गांव परदानापुर में मौजूद हैं अलार्म इंडिया न्यूज टीम के साथ। तो हम यहाँ जो इतने मतदाता दिखाई दे रहे हैं उनसे सबसे जानना चाहते हैं कि आप मतदान की स्थिति क्या है, या कितने प्रतिशत मतदान पहले आप लोग करते रहे हैं और वर्तमान में आप किसके पक्ष में मतदान करेंगे। तो एक एक करके मैं आप लोगों से पूछूंगा, आप लोग बताते जाएं। हाँ बताइए, क्या नाम है आपका? और मेरा नाम अखिलेश तिवारी है और गांव परदानापुर जिला एटा से हूँ। और मेरे यहाँ मतदान हमेशा 60% से ऊपर ही रहा है। और हमारे यहाँ जो भी वोट जाता है वो हमारे पूर्व विधायक श्री रामेश्वर सिंह यादव जी के व्यवहार और उनकी विचारधारा से ही वोट पड़ता है। इस क्षेत्र में कोई भी विधायक रहा हो, कोई भी सांसद रहा हो, आज तक कभी भी जनता के बीच आकर के उसने जनता का दुख दर्द नहीं पूछा कभी। और हमारे विधायक श्री रामेश्वर सिंह यादव जी अगर उनको आवाज़ भी दे दें तो आवाज़ पर वो भागे चले आते हैं। और गांव के गरीब अमीर या किसी जात और धर्म से मतलब नहीं है, हर जात का हर मजहब की वो सुनते हैं और उनके दुख दर्द बांटते हैं, उनकी परेशानियां दूर करते हैं। विधायक जी किसके लिए कह रहे हैं वोट देने के लिए? किसको वोट देंगे आप लोग? हमारे विधायक जी गठबंधन को वोट देने के लिए कह रहे हैं। और बताइए आपका वोट कहाँ जा रहा है? गठबंधन को। आपका वोट कहाँ जा रहा है? गठबंधन। बताइए आप लोग, बताइए आप बताइए। गठबंधन में। गठबंधन में जा रहा है? क्यों जा रहा है गठबंधन में, क्या कारण है? मेरे विधायक जी की वजह। कौन से विधायक जी हैं? रामेश्वर सिंह यादव। आप बताइए बाबा जी। श्री रामेश्वर यादव जी हमारे यहाँ बहुत अच्छा काम करते हैं और जो हम कहते हैं वो बेचारे परेशानी को देखते हैं। हम उन्हीं के व्यवहार से जुड़े हुए हैं। हम लोग बराबर उनको 60% से कभी कम वोट नहीं देते हैं। आपके गांव में किन जातियों के लोग रहते हैं? हमारे गांव में साहब ब्राह्मण, शाक्य और पाल हैं और शर्मा लोग हैं। यादव, मुस्लिम और यादव वोट कोई वोट नहीं है हमारे यहाँ। ब्राह्मण वोट और शाक्य वोट और पाल लोग हैं, शर्मा लोग हैं, दिवाकर साहब और दिवाकर लोग हैं। आपका वोट गठबंधन को जा रहा है? हाँ साहब। हाँ बताइए बेटा। गठबंधन को जाएगा। आप बताइए बताइए। गठबंधन की धूम मच रही है यहाँ पर। गठबंधन को वोट जाएगा। हाँ जी, गठबंधन को जा रहा है। गठबंधन को। गठबंधन जी बताइए, आप बताइए। गठबंधन में जा रहा है विधायक जी की देन से। कौन से विधायक जी हैं? श्री रामेश्वर। क्या खूबी है विधायक जी में? इनमें सारी खूबियां यहाँ खड़े हुए, ये इन्हीं की देन है, ये विकास की इन्हीं की देन है। ये यहाँ पर है। बहुत बहुत धन्यवाद। इन्हीं की देन है। देखिए इस गांव परदानापुर में जितने भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं, हालांकि खेतों में बहुत काम चल रहा है इस समय और लोग खेतों में हैं, लेकिन इसके बावजूद भी विधायक जी का नाम सुन करके, श्री रामेश्वर सिंह जी का नाम सुन करके यहाँ लोग आए कि वो गांव में आए हैं। तो इतने लोग इकट्ठे हैं और सभी लोगों का बस एक ही कहना है कि विधायक जी के व्यवहार से, और वे जब जब विधायक रहे तब उन्होंने इतना विकास कार्य कराया है। अभी हमारे एक मतदाता कह रहे थे कि इसलिए कि ये रोड दिखा रहे थे कि ये उनका कराया हुआ विकास है, इसी वजह से हम उनके कहने से गठबंधन को वोट करने जा रहे हैं। उन्होंने कहा, अभी हमारे एक यहाँ पर जो मतदाता थे उन्होंने ये कहा कि जातिवाद का यहाँ कोई असर नहीं है, यादव का कोई वोट नहीं है, मुस्लिम का कोई वोट नहीं है और जाटव का भी कोई वोट इस गांव में नहीं है। इसके बावजूद भी गठबंधन को वोट जा रहा है। बहुत बड़ी बात है इस चुनाव में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
आज हम खड़े हैं अलार्म इंडिया टीम के साथ गांव बनी में, जो विधानसभा क्षेत्र अलीगंज का इलाका है और लोकसभा क्षेत्र फरखाबाद में ये आता है। यहाँ पर पूर्व विधायक रामेश्वर सिंह विधायक जी बैठे हुए हैं। मतदाताओं से गठबंधन के प्रत्याशी मनोज अग्रवाल के लिए वोट मांगने के लिए वो सुबह से निकले हुए हैं और लगभग 1 दर्जन गाँव का दौरा भी कर चुके हैं। ऐसे में हम यहाँ के जो हमारे मतदाता हैं गाँव बनी के, उनसे जानना चाहेंगे कि ये मतदान बहुत आवश्यक है। आप लोग घर में से निकल करके मतदान करिए। तो आप किसके पक्ष में मतदान कर रहे हैं और मतदान किसके लिए कर रहे हैं, क्या राय है आप लोगों की, समझ में हम आपसे जानकारी करने के लिए आए हैं। रावल पार्टी नाम है हमारा, हम तो यादव के आदमी है, इनके कहने से ही मनोज अग्रवाल को बोलते हैं। ये आपकी जो गांव बनी है, यहाँ की ग्राम पंचायत कौन सी है? कितना वोट है यहाँ की पोलिंग पर? यहाँ की पोलिंग का हमें तो अंदाजा नहीं, बताइए। यहाँ ग्राम पंचायत बनी के बनी मनोला दोनों बूथ में 11 और 40 की पोलिंग है और यहाँ गठबंधन प्रत्याशी मनोज अग्रवाल जी का वोट है। टोटल वोट हमारे विधायक जी माननीय श्री रामेश्वर सिंह यादव जी का वोट है। इनके ही कहने से जो भी लोग हमारे जितने हैं अदर कास्ट के लोग, सब विधायक जी के ही कहने से गठबंधन प्रत्याशी को वोट दे रहे हैं। कहाँ जा रहा है आपका वोट? विधायक जी के लिए क्यों जा रहा है? विधायक जी क्या काम है, ऐसी क्या बात है विधायक जी? दिखाई दे रहा है यहाँ पे कितना विकास। हमारे यहाँ के नेताजी तो विधायक जी हैं, उनसे आप बताइए। विधायक जी ने सारे काम कराए, विधायक जी ने बिजली कराई है, विधायक जी ने सीसी कराई है, विधायक जी ने लैट्रिन बनवाई है, विधायक जी ने सारा विकास कराया, विधायक जी ने कॉलोनी बनवाई हमारे यहाँ। आप लोग बताइए, सामूहिक रूप से बताइए, कितने वोट कहाँ जा रहा है? हमारा वोट तो गठबंधन प्रत्याशी श्री मनोज अग्रवाल के पक्ष में जा रहा है। माननीय रामेश्वर सिंह यादव के कहने से, क्योंकि यहाँ जो भी विकास हुआ है हमारे गांव का श्री रामेश्वर सिंह यादव ने ही कराया, बाकी किसी नेता ने आज तक बनी का विकास नहीं कराया। क्या आपका गांव के लोग और आप लोग यादव हैं? नहीं, हम ब्राह्मण हैं सब। और इस गांव में और कौन कौन सी जातियां रह रही हैं? हमारे गांव में हर जाति यादव छोड़ के सब जाते हैं। विधायक जी के कहने पर यहाँ पर सब वोट विधायक जी के ही बताइए बताइए। और सब विधायक जी के पक्ष में जाए हमारे है। कल क्या बजे वोट डालने जा रहे हैं आप? परसों। और कितने लोग यहाँ पर वोट मांगने आए हैं आपके बीच में? कोई नहीं आया। तो आपका वोट जाएगा कहाँ? आप क्या जाएगा? विधायक जी के हाथी हाथी जाएगा, विधायक जी के खाते। आप लोग बताइए, कहाँ जा रहा है वोट? जाएगा विधायक बताया। आप लोग बताइए। कलारपुर में जो लोकसभा क्षेत्र फरखाबाद की तहसील, फरखाबाद का ये इलाका है और तहसील अलीगंज है एटा की, लेकिन वो लोकसभा क्षेत्र यहाँ तक आता है। गलारपुर में खड़े हैं, यहाँ की जो हमारी महिला मतदाता हैं उनसे जान लेते हैं चुनाव का हाल, कि आखिरकार उनके मन में क्या है, वो वोट कहाँ देना चाहती हैं, किसे देना चाहती हैं और क्यों देना चाहती हैं। बताइए, क्या नाम है आपका और आप किसे वोट देना चाहती हैं? किरण यादव नाम, और वोट गठबंधन की वजह से हाथी में देना चाहती हूँ। आप बताइए, कहाँ जाएगा आपका वोट? अम्मा जी, वोट कहाँ जा रहा है? अच्छा, ये बताइए किरण कि गठबंधन में जो आप कह रहे हो कि गठबंधन में वोट जाएगा, तो ऐसी क्या बात है, गठबंधन को वोट क्यों जाएगा? किसी और पहली बार गठबंधन हुआ है हाथी में। विधायक जी की वजह से जाएगा। विधायक जी कौन थे? विधायक जी रामेश्वर सिंह यादव जो हैं, उनके कहने से गठबंधन में वोट देने जाना है आप लोग। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग। देखिए, चुनाव का ये जो हम लोग प्रचार करते हैं उसका लास्ट घंटा है। 1 घंटे बाद प्रचार बंद और लास्ट गांव दहलिया। वैसे हम अगर मेरे पास 1 घंटा और बचा होता तो हम अपनी झकराई और कर लेते, लेकिन मुझे लग रहा है हम झकराई आयोग के नियमों का पालन करना है। 5 बजे चुनाव बंद तो बंद, लेकिन हमारे पूरे ग्राम सभा मंगलाचा, माकेड़ा, बड़ा माकेड़ा, छोटा माकेड़ा और दहलिया के हमारे सभी वोटर भाई, हमारे सपोर्टर यहाँ बैठे हुए हैं।
सभी लोगों से यही निवेदन है कि जो हमारा गठबंधन हुआ है, गठबंधन के प्रत्याशी मनोज अग्रवाल हैं और हमारा चुनाव चिन्ह क्या है? हाथी। क्योंकि हाथी जहाँ है तहाँ साइकिल नहीं है, और जहाँ साइकिल है वहाँ हाथी नहीं। यही हमारा गठबंधन है। इसलिए हम लोगों का दायित्व, जिम्मेदारी यही है कि हम गठबंधन को निभाएं और अपना सभी मत चुनाव चिन्ह हाथी पर दें, जो हमारा गठबंधन का है। और परसों वोटिंग होनी है। ये भी मेरा निवेदन है कि जहाँ कम पोलिंग हो रही है वहाँ आयोग चिंतित है कि पोलिंग कम क्यों हो रही है। लोग तमाम तरीके के अफवाह करेंगे, प्रशासन भी करेगा, तो बीजेपी की सरकार है। लेकिन हमें किसी भी तरीके की कोई लड़ाई नहीं करनी है, कोई दंगा नहीं करना है, अपना मत डालना है। अगर हम लड़ाई करेंगे, दंगा करेंगे तो ये भी रखानी है, शांति से मतदान करना है और अपने प्रत्याशी जिताना। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूँ बिशनपाल सिंह चौहान, अलार्म इंडिया न्यूज की ओर से। आज विधानसभा क्षेत्र अलीगंज के गांव परदनापुर में हम लोग यहाँ पूर्व विधायक श्री रामेश्वर सिंह जी के साथ बैठे मतदान आवश्यक कार्यक्रम के अंतर्गत विधायक जी से जानना चाहते हैं कि इस क्षेत्र में आप अकेले भ्रमण कर रहे हैं। हमने देखा है कि जिस पार्टी के प्रत्याशी के पक्ष में लोग वोट मांगने जाते हैं उनके पीछे एक भारी रेला होता है, गाड़ियों का, कार्यकर्ताओं का, पदाधिकारियों का, लेकिन आप अकेले यहाँ घूम रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि आपको जनता पर बहुत भारी विश्वास है। क्या कहना है इस संबंध में आपका? देखिए साहब, यहाँ रेले का वोट नहीं है, यहाँ केवल लोग हमारे हैं और हमारा वोट है। हमें सुनते हैं, रेला को सुनते नहीं हैं। इसीलिए हम अकेले चलते हैं। अकेले चलकर हम 25 गांव, 30 गांव डेली वोट मांगते हैं और रेला हमारे पीछे रहता है, हम रेला के पीछे नहीं है। गठबंधन के प्रत्याशी जो हैं यहाँ पर उनको लेकर के जनता में क्या हवा है? क्या मतदाता उनके पक्ष में विचार रखते हैं? गठबंधन के प्रति जो प्रत्याशी हमारे हैं वो सारे उत्साहित हैं कि हम गठबंधन को ही वोट करेंगे। आज आपने कितने गांव का अब तक भ्रमण कर लिया है? ये हमारा 10वां गांव है। अभी शाम तक कितना इरादा है आपका और कितने क्षेत्र पर आप सफर करेंगे? आज लास्ट चुनाव है, कन्वेंशन का लास्ट दिन है। 5 बजे तक अभी हम 8 गांव और करेंगे जो हमारे टारगेट में है। आप जब सत्ता में रहते थे और आप कई बार के विधायक हैं, आपने इस क्षेत्र में जो विकास कराया है उसको लेकर भी लोगों में आपके प्रति विश्वास होगा। जनता क्या विश्वास करती है आपके ऊपर? हमारे ऊपर ये विश्वास करती है कि जो मैं कहता हूँ वही मैं करता हूँ। हाँ और ना का जवाब है। अगर हमसे नहीं होगा तो दूसरे को हमारे लोग नहीं मानेंगे। पूरी जनता इस पर विश्वास करती है कि जो हमारे विधायक ने कहा वो निश्चित होगा। हम लोग आपके आने से पहले हमारी टीम इस गांव में प्रवेश कर गई थी। हमने जानकारी की है कि इस गांव में कोई यादव मतदाता नहीं है। यहाँ ब्राह्मण हैं, यहाँ पर शाक्य हैं, अन्य और जातियाँ हैं। कहा यह जाता है कि समाजवादी पार्टी का जो वोट है वो यादव है, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ इतने समर्थक आपके बीच में बैठे हुए हैं, तो मुझे लगता है कि आपने इनमें विश्वास जमाया है। इन लोगों का क्या भरोसा है आपके ऊपर? कितना मतदान इस अपनी पोलिंग से ये लोग कराएंगे? ये पोलिंग कभी नहीं हम हारते, कभी नहीं हारते। यहाँ यादव, मुस्लिम और जाटव जाति के वोट नहीं है। यहाँ समाजवादी विचारधारा और जो हमारे परिश्रम के वोट हैं वो है। अब आप एक तरफ जिसे मोदी की लहर कह रहे हैं वो प्रत्याशी है मुकेश राजपूत जी, एक तरफ एक यादव प्रत्याशी है माननीय शिवपाल सिंह जी की पार्टी प्रगतिशील समाजवादी पार्टी की ओर से। तो ऐसी स्थिति में क्या मतदाता निर्णय लेने जा रहा है? क्योंकि कहा यह जा रहा है कि यादव को वोट देगा, तो गठबंधन की तरफ फिर कैसे झुकाव रहेगा? मतदाता गठबंधन कैसे जीतेगा इन परिस्थितियों में? यादव केवल गठबंधन को वोट देगा। यादव कतई प्रगतिशील पार्टी को वोट नहीं देगा। यादव सिर्फ गठबंधन को वोट देगा, यह बात अभी कह रहे थे पूर्व विधायक श्री रामेश्वर सिंह विधायक जी। तो बहुत बहुत धन्यवाद विधायक जी आपका। अलार्म इंडिया न्यूज के लिए इंजीनियर प्रशांत सिंह यादव, नितेश यादव, बिशनपाल सिंह चौहान की खास रिपोर्ट। धन्यवाद।
अभी सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल अलार्म इंडिया न्यूज़ को और देश व दुनिया से जुड़ी खबरों को पाने के लिए प्रेस करें बेल आइकन को।